अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है भाई सब खैरियत से होंगे। अच्छा, ये मुझे प्रॉब्लम फेस हो रही थी कि गाड़ी स्ट्रेट में हॉर्न नहीं बजा रही। लेफ़्ट में बजता है, राइट में भी नहीं बज रहा, यानी हॉर्न की आवाज़ नहीं आती। मतलब हॉर्न एक्टिव ही नहीं होता। और लेफ़्ट में हो रहा है, फ्रंट और राइट में नहीं हो रहा था। तो इसको मैंने खोला है। खोलने के बाद मुझे हकीकतन नहीं पता था कि क्या इशू होता है इसमें। फ़र्स्ट टाइम ही खोला था, इसका पहले एक्सपीरियंस नहीं था। और इसको मैंने काफ़ी चेक करने की कोशिश की। मैंने साथ साथ ये भी देखा कि इशू कहाँ पे आ रहा है। एक और बात, कुछ भाई ऐसे भी हैं जिनकी ये स्टीयरिंग का जो लाइट्स की असम्बली होती है, ये वाइब्रेट करती है। जैसे ही आप एक्सीलेटर देते हैं तो भी वाइब्रेट करती है, और जब एक्सीलेटर छोड़ते हैं तब भी वाइब्रेट करती है, और जंप्स में इसमें से एक गंदी सी आवाज़ भी आती है। तो वो सारा फिक्स हो गया इसमें। अभी इसको खोलते हैं। और इसको खोलने के लिए मैंने ऊपर से इसको खोला, फिर मैं सबसे पहले मैंने नीचे से खोला, उसके रॉड्स खोले। तो ऐसे मैंने चेक किया तो करंट आ रहा था। इसमें एक छोटा सा पिन लगी होती है, छोटी सी असम्बली के ऊपर। वो पिन जो है वो ऊपर टच नहीं होती। तो अगर आपकी स्टीयरिंग असम्बली सिस्टम ये जो है ये आवाज़ नहीं करता, शोर नहीं करता, तो फिर आपने सिर्फ ये करना है कि उस पिन के ऊपर ये आपको इसमें पिन नज़र आ जाएगी। मैंने ये इसलिए पूरा खोला कि ये टूटा हुआ भी था एक साइड से। तो वो जो पिन है उसके ऊपर आपने जस्ट इतना करना है कि किसी बॉल पेन का स्प्रिंग लेके, वो जो बॉल पेन आम उसमें स्प्रिंग होता है, वो जो स्प्रिंग है उस स्प्रिंग को आपने लेना है, और वो उस जो पिन है उसके बराबर से थोड़ा सा ज़्यादा काटना है, और वो उसके ऊपर लगा देना है। तो आपका काम हो जाएगा। ओके, काम बिल्कुल परफेक्ट करेगा, क्योंकि वो स्प्रिंग की टेंशन ऊंची होगी, यानी स्प्रिंग थोड़ा लंबा होगा, और आपका काम चल जाएगा। उस पिन के ऊपर सिर्फ स्प्रिंग लगा दें। बाकी कुछ भाइयों ने यह भी बताया है कि पुराना फ्यूज़ लें, उसकी सारा वो शीशे वाला हिस्सा तोड़ दें और वो ऊपर लगा दें, तो भी ये काम चल जाएगा। लेकिन क्योंकि मुझे ये सारा चेक करना था और इसकी आवाज़ भी बंद करनी थी, और ये टूटा हुआ था, इसकी एक पिन टूटी हुई थी, तो मैंने सोचा क्यों ना काम जो है उसको परफेक्ट तरीके से कर लिया जाए। और मुझे इसमें काफ़ी कामयाबी मिली, और मतलब अच्छे वाला काम हो गया है। इसकी वो शोर की आवाज़ जो है असम्बली की, वो भी सही हो गई है। इसमें जो मुझे फ़ील हुआ है, कुछ अरसे के बाद क्या होता है, आपकी जो स्टीयरिंग असम्बली है उसके नीचे जो बुश लगा होता है वो नीचे सरक जाता है। मेरे पास एल की नहीं थी, वरना मैं खोल के उसे पूरे को ऊपर कर लेता। लिहाजा मैंने क्या किया, मैंने ये असम्बली खोल ली, और इसमें जो है ना जहाँ पे ये असम्बली फ़िट होती है उस जगह पे मैंने रबड़ के 3 वॉशर, पहले मैंने सोचा कि मैं पेपर डाल दूं और ये ऊंचा हो जाएगा, लेकिन पेपर से काम नहीं बना, और पेपर वाला काम जो है वो मुझे फिजिबल भी नहीं लगा कि असम्बली जो है वो ऊंची रह जाए। अगर इसके नीचे पेपर आ जाता तो भी ये ठीक हो सकती थी, लेकिन वो सूट नहीं किया। तो इस सिलसिले में मैंने ये सोचा कि इसकी जो एक तो ऊपर वाली जो था ना कॉर्नर असम्बली का, वो टूटा हुआ था। अब क्योंकि मेरे पास इस टाइम कोई ऐसी चीज़ नहीं थी, और मैं बाहर जाने के मतलब बाहर भी नहीं जाना चाह रहा था, तो मैंने ये किया कि उस जगह पे मेरे पास एक तांबे की पड़ी हुई थी पिन, जस्ट वो मैंने एडजस्ट कर दी। उसकी वजह से असम्बली की जो वाइब्रेशन थी वो ख़त्म हो गई है। और मज़ीद आपको मैं दिखाता हूँ कि ये किस तरह एंड में मैंने किया। इसको देखेंगे आप, रबर की वाशल से ये होता है। रबर की वाशल मैंने बनाई थी, ये सुई गैस वाला पाइप पड़ा हुआ है मेरे पास, तो सुई गैस वाले पाइप से मैंने वाशर बना ली, और असम्बली के जो बोल्ट होते हैं उनको टाइट करने से पहले मैंने नीचे वाशल दे दी, मतलब वाशर दे दी। उससे क्या हुआ, असम्बली जो है यानी पूरी जो हेडलाइट्स का वो सिस्टम है वो थोड़ा सा ऊपर आ गया। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि वो किस तरह ऊपर है। इस पहले मैंने इसको पूरी खोलने की बहुत कोशिश की, लेकिन मेरे पास एल की नहीं थी इस नंबर की,
बाकी सारी थी बाई चांस इसी नंबर की नहीं थी, वरना मैं इस पूरे सिस्टम को ऊपर कर लेता। तो मजबूरन फिर, क्योंकि मेरे पास ऐसा कोई सिस्टम नहीं था इसको खोलने का, और मैंने ये भी था कि इसको करना भी था। ये एक जो पेच है ये टूटा हुआ था, असम्बली से ही टूटा हुआ था। डोंट नो, हिट हुआ होगा, मतलब प्रेशर लगा होगा, इस वजह से टूट गया था। तो वो मैंने खोल लिया है, और अब उसके आसपास मैं एक बड़ी वाशर दे के इसको फिट करूँगा। आज फ्राइडे था और टाइम भी था, तो मैंने सोचा क्यों ना इस मसले को हल कर लिया जाए, खुद ही हल कर लूँ, इसलिए मैंने खुद ही खोल लिया। और कुछ भाई जो हैं वो मुझे ये भी कह रहे थे कि आप खुद भी काम कर लेते हैं या सिर्फ मशवरे देते हैं। तो मैंने सोचा कि इसी बहाने मशवरा भी हो जाएगा और आपको मैं दिखा दूंगा थोड़ा बहुत काम मैं कर लेता हूँ। अब तो वैसे काफ़ी अरसा हो गया है, पहले काम कर लेता था मैं खुद। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि वाशर मैंने किस तरह दी। और वाशर वाला काम ज़्यादा अच्छा है। उसका फ़ायदा ये है कि जब आपके उसमें वाशर आ जाएगी, ये देख रहे हैं आप वाशर, ये मैंने जस्ट सुई के इसके पाइप के 2 पीस काट के बना ली है। मतलब उसको सिंपली 2 पीस काटे हैं, ये ऊपर लगाई है, लेकिन ऊपर तो बाद में मुझे फ़ील हुआ कि वो वैसे ही टूटा हुआ है। तो फिर मैंने ये इसको नीचे वाले जो 2 बोल्ट थे उनके नीचे दे दिया है। और इनका साइज़ बिल्कुल बारीक है, बड़े इसलिए नहीं बनाए कि अगर मैं ये बड़े बनाता तो फिर असम्बली ज़्यादा ऊंची हो जाती, मे भी फिटिंग में प्रॉब्लम आती। तो ये मैंने ऊपर वाली साइड पे एक थिम्बल पड़ा हुआ था तांबे का। उसका मकसद सिर्फ ये है कि क्योंकि असम्बली का वो वाला हिस्सा टूटा हुआ है, मतलब जहाँ पे वो बोल्ट लगना है वो टूटा हुआ था, तो मैंने उसको फिक्स कर दिया है। यहाँ पे एक आगे मैं आपको इजाफी बात बताऊँ कि ये जब रीफिट करते हैं, यानी बैक फिट वापस फिट करना है सारा कुछ, तो इसकी आवाज़ कैसे ख़त्म करनी है, वो पार्ट ज़रा इम्पोर्टेंट है। ये काफ़ी लोगों का प्रॉब्लम है कि ये जो पार्ट है ये हर वक्त आवाज़ करता है, जंप्स में या बम्प्स में लगती है गाड़ी, तो इसमें शोर की आवाज़ आती है। तो वो मसला भी हल हो जाएगा। इसको मैंने रीफिट कर दिया है। और जो नीचे वाले 3 हैं, मतलब जो नीचे 2 बोल्ट्स लगते हैं, उन 2 बोल्ट्स के नीचे मैंने रबड़ के वाशर दे दिए हैं, जो कि सुई गैस के पाइप में से कट किए हुए थे। असम्बली और जो मेन फ्रेम है उसके दरमियान में दिए हैं, ताकि असम्बली थोड़ी सी ऊपर लिफ्ट हो जाए, और जो पिन उसकी घिस चुकी है या ख़राब हो चुकी है वो सही तरह टच हो सके। और टच होने से क्या होगा, उसका हॉर्न का जो प्रॉब्लम है वो परमानेंटली सॉल्व हो जाएगा। अगर जुगाड़ लगाना है तो फिर इसके ऊपर स्प्रिंग या कोई और चीज़ लगा दें तो भी ये आपका मसला हल हो जाएगा। लेकिन मेरा मैं फ्री था, और ये इसकी शोर से भी मुझे एलर्जी हो रही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना परमानेंट इसका इलाज किया जाए। वाशर अभी मैंने आपको दिखाई थी, वो वाशर मैंने फ़िट की है इसके नीचे, दोनों साइडों पे, नीचे वाली साइड पे, यानी 2 नीचे बोर्ड लगते हैं, दोनों के नीचे फ़िट कर दिए। असम्बली में लूजिंग थी वो भी क्लियर हो गई है। मतलब पहले जो बोर्ड लगे हुए थे, डोंट नो, शायद ये ऑल्ट्रेशन वाली असम्बली थी या जो भी सीन था, तो वो सही वाली इसमें एडजस्टमेंट नहीं हुई थी। लेकिन अब इसका जो है वो काफ़ी हद तक फिक्स हो गया है। हाँ, एक बात मुझे फ़ील हो रही है कि वीडियो अच्छी नहीं बनी, क्योंकि अ, मेरा जो है ना कैमरा मैन अच्छा नहीं था। मतलब अगर ये कैमरा ज़रा नीचे की तरफ होता तो ज़्यादा अच्छा आपको समझ आ जाती। लेकिन देख लेना, आपको जब खोलते हैं तो आपको खुद ही समझ आ जाएगी कि असम्बली को जस्ट ऊपर करने, और उसके जो नीचे 2 बोल्ट्स हैं उनको, यानी पूरी असम्बली ऊपर आ जाएगी तीनों बोल्ट्स खोल के, और उसके नीचे वाली साइडों पे रबर की वाशर आ जाएगी। जैसे ही वो वाशर आएगी तो ऑटोमेटिकली जब आप इसको टाइट करेंगे तो इसका लेवल
थोड़ा सा ऊंचा रह जाएगा। जब ऊंचा रह जाएगा तो आपका मसला हल हो जाएगा। अब वो वाशर फंसाने में, नीचे रखने में थोड़ा प्रॉब्लम ये आ रहा था कि वो जब वाशर रखते हैं तो वो गिर जाती है, तो उस वजह से थोड़ी डिले हुआ है। लेकिन उससे ये फ़ायदा हो गया कि वाइब्रेशन वाला मसला हल हो गया। आप खुद समझते हैं कि जब किसी असम्बली या किसी पार्ट के नीचे रबर की वाशर आ जाती है, रबर की वाशर आ जाती है, या उसके नीचे कोई इस तरह की चीज़ आ जाती है जो रबर टाइप हो, जिसमें थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी हो, तो उसकी वाइब्रेशन कम हो जाती है, ऑटोमेटिकली कम हो जाती है। और ऊपर वाले बोल्ट का क्योंकि वो पीस ही टूटा हुआ था, तो इसलिए मैंने फिर एक तांबे का जो है ना पीस लेके, जिसका साइज़ थोड़ा बड़ा था, वो उसमें एडजस्ट किया है ताकि उसकी पोजीशन अपनी जगह पे स्टेबल रहे, बार बार हिले ना। तांबे के थिम्बर का ये फ़ायदा हो जाता है ना कि ये इजीली मोल्ड हो जाता है, यानी जैसे जैसे पेज टाइट होगा ये अपनी जगह खुद बना लेगा। और इसकी वाइब्रेशन भी ख़त्म हो जाएगी। सॉरी फॉर द लॉन्ग वीडियो। एक्चुअली मुझे, अगर मैं ये इस तरह काम हो रहा था ना, कोई और कर रहा होता, मैं वीडियो बनाता तो डेफिनेटली मैं इसको थोड़ा शॉर्ट कर लेता और प्रॉपर वीडियो बना लेता। लेकिन क्योंकि मैं काम खुद कर रहा था और मोबाइल जो है वो मेरे बेटे ने पकड़ा हुआ था, एंड ही इज़ जस्ट 6 years old, so he cannot manage and understand this thing well, but still he was very good in photography. वीडियोस ने बना ली है, बट डेफिनेटली नॉट द प्रॉपर वन। नेक्स्ट टाइम मैं कोशिश करूँगा कि कोई ऐसा बंदा मिल जाए मुझे जो टाइम दे और वीडियो को अच्छे तरीके से हम बना सकें। बट देखें ना, अब इसकी ये फिक्स हो गया है। पहले इसमें मूवमेंट थी, पूरी असम्बली में मूवमेंट थी, और इसकी वर्किंग भी मैंने चेक कर ली है, थोड़ी सी हार्ड है। तो उस सिलसिले में फिर ये किया मैंने, इसमें थोड़ी सी ग्रीस लगा दी है। ग्रीस से ये होता है ना, उसमें रेजिस्टेंस कम हो जाती है और घिसाई भी कम हो जाती है। तो जस्ट वेट फॉर सेकंड, लेट मी ब्रिंग द ग्रीस एंड ऐड इट टू पार्ट्स विच आर मूविंग। इसमें लेफ़्ट साइड पे ग्रीस लगाई है, और एक सेंटर इस राइट साइड पे एक मूवमेंट होती है, उसमें भी थोड़ी सी ग्रीस ऐड की थी मैंने यहाँ पे। इस पोर्शन में भी एक ग्रीस की पॉइंट होता है जहाँ पे मूवमेंट होती है। अगर ये लगा देते हैं तो उससे ये इसकी वियर टियर ज़रा कम हो जाएगी। डेफिनेटली बहुत ज़्यादा ग्रीस नहीं लगानी। अगर बहुत ज़्यादा ग्रीस लगा देंगे तो फिर ये प्रॉब्लम आएगी कि उस पर मिट्टी ज़्यादा जमेगी और वो फ़ायदे की बजाय नुकसान करेगी। फाइनली आई एम सेटिस्फाइड। एक बात यहाँ पे आपने याद रखनी है कि जब आप इसको फिट कर लें तो आपने पहले ऊपर वाला पोर्शन नहीं फिट करना, नीचे वाली, जो नीचे वाला स्टीयरिंग असेंबली का पार्ट होता है वो फिट करना है। नीचे वाला फिट करेंगे, उसका एक स्क्रू जो है वो फिक्स हो जाता है। जब वो फिक्स होगा तो ही आपको फ़ायदा होगा। ये जो बार बार इसकी मूवमेंट होती है वो प्रॉपर हो जाएगी। और जब आप ऊपर वाला भी फिट कर रहे हैं तो ऊपर कोई रबर या कोई इस तरह की चीज़ इसको लगा दिया करें ताकि ये बार बार हिले ना, मतलब गाड़ी को एक्सीलेटर देते हुए या ब्रेक करते हुए या डाउन आरपीएम पे ये वाइब्रेट ना करे। तो ये फाइनली फिक्स हो गए हैं, और ये मैं अब उसको ऊपर फिक्स कर देता हूँ। इसमें मेरे पास ये वाली थी कि जिसमें 3 पॉइंट्स का ऑप्शन होता है, और इसमें 12 नंबर के बोल्ट लगे होते हैं, 12 नंबर के हैं, ठीक है। तो वो पहले जो है थोड़ा उसको ऊपर करके हाथ से लगा लें। हाथ से लगाने के बाद टाइट कर लें, और टाइट करने के बाद फिर आप जो है ना की के ज़रिए इसको हार्ड कर सकते हैं।
एक्चुअली मैंने ये फ़र्स्ट टाइम खोला है कल्टस का, तो इसलिए मुझे थोड़ा डिले हुआ है, अदरवाइज़ इतनी देर में तो मैं इसको फ़िक्स कर चुका होता। यू नो वेल, फर्स्ट टाइम खोलते हैं तो थोड़ा मतलब एक चीज़ का एक्सपीरियंस नहीं ना होता, तो इसलिए मुझे अंदाज़ा नहीं था कि मुझे किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। बट स्टिल मैंने जो अपने पास थे मेरे औज़ार या अपनी कीज़ या जो सामान पड़ा हुआ था, उसी से मैंने सारा कुछ मैनेज कर लिया है। बस एक चीज़ की मुझे टेंशन हो रही है, डोंट नो कि क्या होगा। स्टीयरिंग थोड़ा सा मैंने मूव कर लिया था, तो वो मुझे एक दफ़ा गाड़ी सीधी करके, अच्छा इसको ओवर टाइट नहीं करना, और ये मैंने स्टीयरिंग लगा दिया है। और अब जो है इसका वो बिल्कुल परफेक्ट हो गया था। हॉर्न अब दोबारा बजाया नहीं, क्योंकि मैंने जो इसमें एडिटिंग की तो वो वाला जो पॉइंट है वो चेंज हो गया, लेकिन हॉर्न बिल्कुल ठीक हो गया था और बिल्कुल सही वर्क भी कर रहा था और इजीली कर रहा था। स्टीयरिंग लॉक हो गया था, तो अभी ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब जब जस्ट इसका नट लगाना है, और नट आप हाथ से लगा के बाद में 17 नंबर के स्पैनर से टाइट कर सकते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपने इसको अच्छे तरीके से टाइट करना है, और इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि ये इसकी चूड़ियाँ ना ख़राब हों, यानी इसको प्रॉपर हाथ से लगा के चेक कर लेना है, वेरीफाई कर लेना है। और इस काम में मुझे तकरीबन 25 टू 30 मिनट्स लगे थे, और ये मैंने किया इसलिए था आज खुद, क्योंकि आज फ्राइडे था और शॉप्स क्लोज थी। और दो इलेक्ट्रिशियन के पास गया, उन्होंने मुझे ये स्टोरी सुनाई थी कि इसकी पूरी असम्बली खुलेगी, उसमें एडजस्टमेंट होगी और उसमें पॉइंट्स नए डालेंगे, एट्सट्रा एट्सट्रा। और मुझे बस ऐसे ही बड़ा अजीब सा फील हुआ, और मैंने सोचा कि क्यों ना मैं घर ही कर लूँ। और ये फाइनली टाइट हो गया। और अब हम इसका हॉर्न का जो कवर है, स्टीयरिंग का कवर, वो वापस लगा देते हैं, एंड इट्स 100% वर्किंग। और जब मैंने इसकी टेस्ट ड्राइव ली, तो इसकी असम्बली में जो वाइब्रेशन होती थी, वो वाइब्रेशन दो वजह से होती थी। एक तो नीचे वाले नट लूज़ थे, सॉरी बोल्ट लूज़ थे, और एक ऊपर वाला बोल्ट जो है उसकी जगह टूटी हुई थी, तो वो बिल्कुल अब ठीक हो गया था। जज़ाकल्लाह, दुआओं में याद रखिएगा। और ये नीचे वाला पार्ट जो है वो मैंने सबसे पहले खोला था, और ये इजी टू फिक्स होता है। इसमें ये टेक्निक है कि पहले ऊपर से फिक्स करते हैं, फिर नीचे से दो पेच होते हैं, दो स्क्रूज होते हैं, और वो जस्ट स्क्रूज लगा दें तो ये ठीक हो जाता है। इसमें भी एक स्क्रू मिसिंग था, तो वो मुझे अपना जो पुराना सामान पड़ा था उसमें से एक लगाना पड़ा। उसका साइज़ 6 नंबर का होता है, सॉरी 6 नंबर का स्क्रू लगता है यहाँ पे, और प्रॉपर स्क्रू लगता है। जज़ाकल्लाह, दुआ में याद रखिएगा, और काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया करें। ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई है, उसके लिए माज़रत।